दोस्तों इस बंदे की कलाकारी देखकर आप ही हैरानी हो जाओगे और आप भी कहोगे क्या गजब की कारीगिरी है। और इन्होंने मशीन को उठा लिया है और ये टाइल्स को फोड़िए कर ये सुधारने लगे। लेकिन ये दोस्तों मुझे तो नहीं लगता कि ये वाकई इस काम को कर पाएंगे या नहीं। मुझे तो लग रहा है कि ये गजब एक आर्टिस्ट हैं जो कि इस काम को दिखाएंगे। जब ये तक ये कर रहे हैं तब ये तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये हमें कमेंट में जरूर ये बताइए कि आप इस वीडियो को कहाँ से देख रहे हो। दोस्तों स्टार्टिंग में तो लग रहा था कि शायद ये बंदा इस काम को नहीं कर पाएगा, लेकिन ये दोस्तों वीडियो को देखते हुए तो ऐसा लग रहा है कि ये इस काम को परफेक्ट तरीके से कर पाएंगे। तो चलिए देर ये न करते हुए देखते हैं आखिर ये में इन्होंने लास्ट में ऐसा गजब एक आर्ट ये बना दिया। आप ये स्क्रीन पर ये देख ही सकते हो और इस वीडियो का क्रेडिट भी इन्हीं आर्टिस्ट को जाता है।